एक पहाड़ी क्षेत्र में गगन नाम का गिद्ध रहता था। वह बूढ़ा हो चला था, लेकिन उसकी नज़र बहुत तेज थी और अनुभव भी गहरा। एक दिन उसके इलाके में एक चालाक लोमड़ी आई। वह छोटे पक्षियों को धोखा देकर खा जाती थी। सब पक्षी डर गए और मदद के लिए गगन के पास पहुँचे। गगन ने सोचा और एक योजना बनाई। अगली सुबह जब लोमड़ी फिर शिकार करने आई, तो गगन ऊंचाई से उड़कर उसके सिर पर झपट पड़ा और जोर से चीखने लगा। साथ ही बाकी पक्षियों ने भी मिलकर शोर मचाया। लोमड़ी डर गई और जंगल छोड़कर भाग गई। सभी पक्षियों ने गगन को धन्यवाद दिया और कहा, बुजुर्गों का अनुभव सबसे बड़ी ताकत है।